हेलो बच्चों, नमस्ते पेरेंट्स। क्या आप जानते हैं कि इंग्लिश पढ़ना लिखना कितना आसान है? आज हम एक बहुत ही मज़ेदार सीक्रेट सीखने वाले हैं और वो है फोनिक साउंड्स। जैसे हर जानवर की अपनी आवाज़ होती है, वैसे ही इंग्लिश के हर लेटर की भी एक खास आवाज़ होती है। अगर हम ये आवाज़ें सीख ले तो इंग्लिश पढ़ना हो जाएगा बच्चों का खेल। आप सबका संतोष गुरगाड़कर नाम के इस चैनल में स्वागत है। इंग्लिश के कुछ 26 अक्षर होते हैं। वे दो प्रकार से लिखे जाते हैं। एक कैपिटल अपर केस यानी बड़े अक्षर और स्मॉल लोअर यानी छोटे अक्षर। हिंदी की तरह अंग्रेजी में भी स्वर और व्यंजन होते हैं। अक्षर ए, ई, आई, ओ और यू अंग्रेजी के स्वर है और बाकी सब अक्षर व्यंजन होते हैं। अक्षर वाई भी कभी कभी स्वर की तरह इस्तेमाल किया जाता है। आइए सबसे पहले वॉवल यानी कि स्वरों के साउंड सीखते हैं। अक्षर ए का लॉन्ग साउंड है ए फॉर एप और शॉर्ट साउंड है ए, ए फॉर एप्पल। अक्षर ई का लॉन्ग साउंड है ई फॉर एलिफेंट और शॉर्ट साउंड है ए फॉर एग। अक्षर आई का लॉन्ग साउंड है आई फॉर आइसक्रीम और शॉर्ट साउंड है ई फॉर इंक। अक्षर ओ का लॉन्ग साउंड है ओ फॉर ओल्ड, शॉर्ट साउंड है ऑ फॉर ऑरेंज। अक्षर यू का लॉन्ग साउंड है यू फॉर यूनिकॉर्न, शॉर्ट साउंड है अ फॉर अम्ब्रेला। अब हम कॉन्सोनेंट यानी कि व्यंजनों के साउंड सीखते हैं। अक्षर बी का साउंड होता है ब फॉर बस। अक्षर सी के सामने जब ए, ओ या यू आता है तब सी का साउंड क आता है और क फॉर कप। अक्षर सी के सामने जब ई, आई या वाई आता है तब सी का साउंड स आता है, स फॉर साइकिल। अक्षर डी का साउंड ड फॉर डियर। अक्षर एफ का साउंड फ फॉर फिग। अक्षर जी के सामने सभी वॉवल या वाई आया तो जी का साउंड ग आ सकता है, ग फॉर गन। अक्षर जी का साउंड अगर किसी शब्द में ज चाहिए तो उसके सामने सिर्फ ई, आई या वाई लगेगा, जैसे ज फॉर जिंजर। अक्षर एच का साउंड ह फॉर हट। अक्षर जे का साउंड ज फॉर जग। अक्षर के का साउंड क फॉर काइट। अक्षर एल का साउंड ल फॉर लायन। अक्षर एम का साउंड म फॉर मंकी। अक्षर एन का साउंड न फॉर नट्स। अक्षर पी का साउंड प फॉर पैरट। अक्षर क्यू का साउंड क्व फॉर क्वीन। अक्षर आर का साउंड र फॉर रन। अक्षर एस का साउंड स फॉर सन। अक्षर टी का साउंड ट फॉर टैप। अक्षर वी का साउंड व फॉर वल्चर। अक्षर डब्ल्यू का साउंड व फॉर विंडो। अक्षर एक्स का साउंड क्स फॉर बॉक्स। अक्षर वाई का साउंड य फॉर यक। अक्षर जेड का साउंड ज फॉर जेब्रा। तो बच्चों, आज हमने सीखे ए से जेड तक की सारी मजेदार आवाजें। अब आप जब भी कोई इंग्लिश बुक देखें तो इन आवाजों को याद करने की कोशिश करें। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया तो इसे अपने दोस्तों के साथ लाइक और शेयर जरूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें ताकि आप ऐसे ही मजेदार वीडियो देखते रहें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।